मैं तो मचल। तो अभी मैं अपने घर पे हूँ और यहाँ इतनी तेज बारिश हो रही है कि मैं आपको बताऊँ कि तेज बारिश और इस मौसम में खाने में बहुत मजा आता है। बारिश में मैं आपको बाहर का सीन अभी दिखाता हूँ। 1 2 3 हो रहा है बाहर का सीन। इतनी तेज बारिश में मजा ये बारिश के ही मौसम होते हैं जिसमें मज़ा आए। यही होती है बारिश जिसमें मज़ा आए। अगर आपने